नमस्कार, स्वागत है आपका माँ हिंदी चैनल पर। इस वीडियो में वन प्रसूनों, वन वल्लरियों, नव किसलय और प्रातःकालीन रश्मियों से कविता कामिनी का श्रृंगार करने वाले महाकवि सुमित्रा नंदन पंत की एक कविता का पाठ मैं आपके लिए करूँगा, जिसका शीर्षक है ग्रामश्री। कविवर पंत प्रकृति प्रेमी कवि हैं। उनकी कविता में हमें प्रकृति की सुंदरता, उसकी भव्यता और उसकी रमणीयता के दर्शन होते हैं। इस कविता में उन्होंने गांव का बहुत ही सुंदर, सजीव, मोहक और मनहर चित्रण किया है। यदि आप भी कविताओं को याद करने के शौकीन हैं और आप चाहते हैं कि यह पूरी कविता आपको कंठस्थ हो जाए, तो आप इस वीडियो को 3 से 4 बार देखें और ध्यान से सुनें, साथ साथ इसका पाठ भी करें, क्योंकि हमारा दिमाग किसी भी चीज़ को पढ़ने से अधिक सुनकर तथा देखकर याद कर पाता है। तो बिना किसी अधिक भूमिका के सीधे कविता पर चलते हैं। और हाँ, यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि यह चैनल आप जैसे साहित्य प्रेमियों के लिए ही है। इस चैनल पर आपको हिंदी भाषा, साहित्य और साहित्यकारों से संबंधित ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। तो लीजिए, आपके लिए प्रस्तुत है सुमित्रानंदन पंत की ये कविता। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभका चिर निर्मल नील फलक। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूं में बाली, अरहर सनई की सोने की किंकिणियां हैं शोभाशाली। उड़ती भीनी तैलाक्त गंध फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। रंग रंग के फूलों से रिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी, मखमली पेटियों सी लटकी छीमियां छिपाए बीज लड़ी। फिरती हैं रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हों फूल स्वयं उड़ उड़ वृंतों से वृंतों पर। अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल हो उठी कोकिला मतवाली। महके कटहल मुकुलित जामुन जंगल में झर बेरी झूली, फूले आड़ू नींबू दाड़िम आलू गोभी बैगन मूली। पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़ी, पक गए सुनहले मधुर बेर अवली से तरु की डाल जड़ी। लह लह पालक महमह धनिया लौकी और सेम फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली। गंजी को मार गया पाला अरहर के फूलों को झुलसा, हाँका करती दिनभर बंदर अब मालिन की बेटी तुलसा। बालाएं गजरा काट काट कुछ कह गुपचुप हंसती किन किन, चांदी की सी घंटियां तरल बजती रहती रह रह खिन खिन। छाया तपके हिलकोरों में चौड़ी हरी तिमा लहराती, ईखों के खेतों पर सुफेद कांसों की झंडी फहराती। ऊंची अरहर में लुका छिपी खेलती युवतियां मदमाती, चुंबन पा प्रेमी युवकों के श्रम से श्लथ जीवन बहलाती। बगिया के छोटे पेड़ों पर सुंदर लगते छोटे छाजन, सुंदर गेहूं की बालों पर मोती के दानों से हिमकण। प्रातः ओझल हो जाता जग भू पर आता जो उतर गगन, सुंदर लगते फिर कोहरे से उठते से खेत बाग गृहवन। बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई तट पर तरबूजों की खेती। अंगुली की कंघी से बगुले कलगी सवारते हैं कोई, तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मगरौठी रहती सोई। डुबकियां लगाते सामुद्रिक धोती पीली चोंचे धोबिन, उड़ अबा लील टिटहरी बया चाहा चुगते करदम कृमित्रण। नीले नभ में पीलों के दल आतप में धीरे मंडराते, रह रह काले भूरे सुफेद पंखों में रंग आते जाते। लटके तरुओं पर विहग नीड वंचर लड़कों को हुए ज्ञात, रेखा छवि विरल टहनियों की ठूठे तरुओं की नग्न गात। आंगन में दौड़ रहे पत्ते घूमती भंवर सी शिशिरवात, बदली छटनी पर लगती प्रिय ऋतुमती धरित्री सद्य स्नात। हंसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए, भीगी अंधियाली में निशिकी तारक स्वप्नों में से खोए। मरकत डब्बे सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नभ आच्छादन, निरुपम हिमांत से स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जनमन। निरुपम हिमांत से स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जनमन।